हेलो फ्रेंड्स, ये हमारे पास एक एम्पलीफायर रिपेयर होने आया है Mpro का Mp-18000 और हमने इसको ओपन कर रखा है और इसमें दिखाते हैं ये इसमें ट्रांजिस्टर लगे हैं MJL 193 और 194 21 193 21 194 का पेयर लगा हुआ है। बहुत ही पावरफुल ट्रांजिस्टर होता है, तो इसमें ये ट्रांजिस्टर यूज है। और अभी हम इसके अंदर का डिजाइनिंग आपको दिखा रहे हैं कि कैसा है बना हुआ है। बहुत ही पावरफुल सेट है, ये ट्रांजिस्टर लगा है और इसका हम पूरा वीडियो आपको देंगे एकदम ओके करके, और चला के भी आपको दिखाएंगे कैसा है। तो ये इसके दो मास्टर लगे हुए हैं, चैनल 1 का और चैनल 2। ये लाइट लगी हुई है क्लिपिंग प्रोटेक्शन का।